पर ड्राइव करना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं। ये रास्ते इतने खतरनाक हैं कि यहाँ जान का खतरा हमेशा बना रहता है। और इनमें से कुछ सड़कें तो ऐसी हैं जहाँ जाने के लिए सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है, और कुछ हैं जिन्हें खतरनाक होने की वजह से साल में कुछ महीनों के लिए बंद भी रखा जाता है। दोस्तों, इन पर गाड़ी चलाने में अच्छे ड्राइवरों के पसीने छूट जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन सी हैं वो भारत की 10 सबसे खतरनाक सड़कें। नमस्कार